एस लाइफलाइन कैंसर केयर में आपका स्वागत है। क्या आपको लगातार खांसी हो रही है? अगर खांसी 3 हफ्ते से ज्यादा चले या कॉफ में खून दिखे तो इसको इग्नोर बिल्कुल ना करें। ये लंग कैंसर के शुरुआती साइंस हो सकते हैं। याद रखें, लंग कैंसर अर्ली स्टेज में डिटेक्ट हो जाए तो इसका सफल इलाज मुमकिन है। देर ना करें, आज ही एक्सपर्ट से सलाह लें। बुक नाउ।